अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप एसी में साउंड सुन रहे हैं, आज का टॉपिक हमारा यही है कि स्पीड एसी में साउंड क्यों आता है, नॉइज़ का कंप्लेन रहता है, क्यों आता है, किन किन कारण से आवाज़ आता है। टोटल हम लोग इसको प्रैक्टिकली आपको दिखाएंगे और इसका भी जो प्रॉब्लम है आपको सॉल्व करके दिखाएंगे। देखिए यहाँ पर देखिए, एक तो प्रॉपर कवर नहीं बैठ रहना, स्विंग का लॉक टूटा हुआ रहना, स्विंग वाइपर इसका भी लॉक टूटा हुआ है, इसके कारण से भी आवाज़ आता है। देखिए यहाँ पे लॉक है, यहाँ पे लॉक टूटा हुआ है, ठीक है। कवर प्रॉपर नहीं होना। दूसरा है कि हमारा एसी का लॉक प्रॉपर नहीं बैठना, एसी के कवर सही से टाइट नहीं होना। स्क्रू का टर्मिनल जो होता है इलेक्ट्रिकल टर्मिनल, वहाँ पे अगर इस कवर को टाइट नहीं करे, इसे रख दे तो भी आता है। और ये जो लॉक देख रहे हैं ये भी अगर प्रॉपर नहीं बैठे या टूटा हुआ रहेगा तो भी साउंड का मसला आता है, कंप्लेन आता है, ठीक है। दूसरा है कि प्रॉपर जो इसका फ्रंट फिल्टर कवर है वो भी प्रॉपर नहीं बैठ रहने से भी साउंड का प्रॉब्लम होता है। ब्लोवर टूटा हुआ रहना या ब्लोवर पीले रहना से भी साउंड का मसला आता है। बैरिंग प्रॉब्लम, देखिए यहाँ पर देख रहे हैं इलेक्ट्रिकल टर्मिनल है, इसका जो कवर उसमें स्क्रू नहीं लगा हुआ है। देखिए ये लॉक जो है, लॉक भी अगर टूटा हुआ रहेगा तो भी साउंड का प्रॉब्लम आता है, साउंड का कंप्लेन आता है, ठीक है। प्रॉपर देखिए ऐसा कवर अगर ऐसा हल्का उठा हुआ रहेगा तो भी साउंड का प्रॉब्लम आता है। तो प्रॉपर हम लोग लॉक को बैठाएंगे। मोटर प्रॉब्लम होगा या मोटर का वायरिंग प्रॉब्लम होगा तो भी साउंड का मसला आता है, या बूस्ट का, या फिर देखिए यहाँ जो स्क्रू प्रॉपर नहीं लगाएंगे तो भी साउंड का आएगा कंप्लेन। क्योंकि जब चलता है इंडोर तो हमारा वाइब्रेट करता है, तो फिर इसमें क्या होता है, हल्का सा साउंड आना शुरू हो जाता है, या ब्लोवर टूटा हुआ रहना। इतने सारे कारण होते हैं जैसे कि आपको हम प्रैक्टिकली दिखा रहे हैं। और इस मशीन में क्या है, इस मशीन में कारण है कि इसका जो ब्लोवर है वो पीले है, मतलब जिस साइड मोटर लगा हुआ उस साइड का क्या नीचे है, ज़्यादातर नीचे है, उसमें टच कर रहा है, इसका वजह से साउंड का कंप्लेन। देखिए यहाँ लॉक टूटा हुआ है इसका कारण से, लेकिन नहीं आ रहा है ये साउंड। देखिए यहाँ अंदर अंदर एक अभी आपको दिखाएंगे ब्लोअर का। देखिए ये देखिए इसका गैप देखिए, इसका गैप काफ़ी मुश्किल और दिखाने। देखिए इसका गैप देखिए, इसमें गैप ज़्यादा है और जिधर मोटर लगा हुआ उधर कम गैप है, वो सट रहा है हल्का। उसके देखिए इधर देखिए इसमें क्या हो रहा है, ये टच कर रहा है, टच करने की वजह से इसमें साउंड आ रहा है। तो अभी हम लोग इसको खोल के इसको ठीक करेंगे तो साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन हम आपको बता दिए कि कहाँ कहाँ क्या क्या कारण से साउंड प्रॉब्लम होता है। पहला है कि कवर सही से फिट नहीं होना। दूसरा है इसका स्विंग वाला वाइपर जो वो टूटा रहना, लॉक टूटा रहना, या कवर का लॉक सही से नहीं बैठना, या फिर कवर का लॉक प्रॉपर नहीं टूट जाना, या फिर आपका ब्लोवर टूट जाना, या फिर कवर जो होता है फ्रंट ग्रिल वाला उसको सही से नहीं बैठाना। वायरिंग का प्रॉब्लम से भी आता है, ब्लोवर टूटा हुआ रहेगा उसका प्रॉब्लम से आएगा। सब बूस्ट का प्रॉब्लम से आता है। ब्लोवर पीले है, जैसे कि इसमें देख रहे पीले है, इसके कारण इसमें साउंड आ रहा था। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। फिर इंशाल्लाह एक नया टॉपिक के साथ मिलेंगे।